Assalamu alaikum and good morning to all the students. How are you all? I hope you all are fine. Today we'll be starting with chapter number 1, introducing myself, part 1 of EVS. Hello and welcome to my EVS class. Today in this class we'll be starting with first chapter, introducing myself, in which we'll be learning about how we should introduce ourselves. In this chapter, we'll be covering 4 points. The first one is all about me. Second is identity card. Third is how we are different from each other. And the fourth one is being responsible. Now, before going to the points covered, we'll be meeting someone. Let us see who. Yes, her name is Ria. Here, Ria will be introducing herself. ये चैप्टर में रिया क्या करेगी? वो अपना परिचय देगी. Introducing myself का मतलब होता है to introduce yourself, खुद का परिचय देना. Now, open page number 9 of your textbook. Can you see this purple box in your book? Yes. In this box, Ria is introducing herself. Ria अपना परिचय दे रही है. Hello, my name is Ria. I am dash years old. यहाँ पे जो dash है उसके अंदर आप लोग क्या लिखोगे? 6. Take out your pencil everyone and write 6 in that blank. My birthday is on 15th January. Birthday का मतलब क्या हुआ? Yes, Ria का जन्मदिन कब है? 15th January. I study in St. Paul's School. Ria ki school ka naam kya hai? Her school name is St. Paul School. I am in class 1A. Ria kaun si class mein padhai karti hai? She is in first A. I live in Mumbai. Ria kahan rehti hai? Ria Mumbai mein rehti hai. I like to do many things. Now, I like to do many things का मतलब क्या हुआ? रिया को बहुत सारी अलग-अलग चीजें करना पसंद है. The first one you can look at in the picture is, रिया किसके साथ खेल रही है? Dog के साथ, right? I love to play with my pet. रिया को किसके साथ खेलना पसंद है? उसके pet dog के साथ. I love to eat ice cream. रिया को क्या खाना पसंद है? Ice cream. आप सबको पसंद है? Yes. I like to play football. रिया की गेम कौन सी है फेवरेट? फुटबॉल. फुटबॉल कैसा होता है? We play it by kicking a ball. I love to read story books. रिया को कौन सी बुक्स पढ़ना पसंद है? स्टोरी बुक्स, जिसके अंदर कहानियाँ होती है. सो रिया ने अपने इंट्रोडक्शन में क्या क्या बताया? कौन सी स्कूल में पढ़ाई करती है, उसका बर्थडे कब है, कौन सी क्लास में है, कहाँ रहती है और क्या क्या चीज़ें करना पसंद है. Now come to the next page everyone, page number 10. Page number 10 पे क्या लिखा है? All about me. Me का मतलब क्या हुआ? हम यहाँ पे खुद के बारे में लिखेंगे. Now take out your pencil everyone and start writing. सबसे पहला क्या दिया है? My name is dash. तो यहाँ पे क्या लिखोगे? आप खुद का नाम लिखोगे, right? फॉर एग्जाम्पल ये पिक्चर के अंदर यहाँ पे कौन है? रिया है, तो मैं यहाँ पे रिया का नाम लिखूंगी. दूसरा क्या है? आई एम अ बॉय और गर्ल. तो आप अगर लड़की हो तो लड़की पे टिक करोगे एंड इफ यू आर अ बॉय देन यू विल बी टिक इन द बॉय बॉक्स. नेक्स्ट इज आई एम डैश ईयर्स ओल्ड. तो यहाँ पे क्या लिखोगे आप? इफ यू आर 6 ईयर ओल्ड देन यू विल राइट 6. इफ यू आर 7 ईयर ओल्ड देन यू विल बी राइटिंग 7. ओके. In the next box, you have to paste your picture. Now, look in the pink cloud. The day you were born is known as your birthday. When is your birthday? यानि कि जो दिन आप पैदा होते हैं, that is known as your birthday. वो आपका जन्मदिन होता है, right? So, you have to write in this dash your birth date. आपको आपकी birth date लिखनी है, okay? For example, Ria's birth date is 15 January. Now, here you have to write your favorite color. My favorite color is dash. तो आपका जो भी favorite color है वो यहाँ पे लिखना है, right? Second is, my favorite game is
डैश, तो यहाँ पे आपकी फेवरेट गेम कौन सी है वो लिखना है. फॉर एग्जांपल, रिया का फेवरेट कलर और गेम कौन सी थी, हर फेवरेट कलर इज़ ब्लू एंड फेवरेट गेम इज़ फुटबॉल. माय फेवरेट एनिमल इज़ डैश, सो हियर व्हाट यू हैव टू राइट, यहाँ पे आपका फेवरेट एनिमल का नाम लिखना है. रिया का कौन सा था, डॉग. इन द नेक्स्ट वन यू हैव टू राइट योर फेवरेट स्टोरीज नेम, कौन सी स्टोरी जो आपको ज़्यादा पसंद है उसका नाम लिखो. आई विल बी राइटिंग हियर द लायन किंग. माय फेवरेट फूड आइटम इज डैश, नाउ हियर व्हाट यू हैव टू राइट, आपको जो सबसे ज़्यादा खाने में पसंद है वो लिखना है. एग्जाम्पल, रिया को क्या पसंद था, शी लाइक आइसक्रीम. नाउ लुक एट द पिंक क्लाउड, माय पेरेंट्स कॉल्ड मी रिशु, इट इज माय निकनेम, डू यू हैव अ निकनेम. अब रिया के पेरेंट्स उसको क्या बुलाते हैं, रिशु बुलाते हैं प्यार से, राइट. सो डू योर पेरेंट्स कॉल यू विद एनी गुड निकनेम, देन यू हैव टू राइट इट इन दिस बॉक्स. नाउ कॉर्नर में जो दो वाइट बॉक्स है, इन दैट यू हैव टू राइट द टू एक्टिविटीज़ दैट यू लाइक टू डू द मोस्ट, कौन सी दो एक्टिविटी है जो आपको करना ज़्यादा अच्छा लगता है वो इस बॉक्स में लिखना है. आई विल बी राइटिंग हियर प्लेइंग एंड रीडिंग. नाउ कम टू द पेज नंबर 11, आइडेंटिटी कार्ड. आइडेंटिटी कार्ड किसे बोलते हैं, जो हमारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कैरी करता है, राइट. यू पीपल मस्ट हैव कैरीड आइडेंटिटी कार्ड इन योर यूकेजी क्लासेस, आप सब लोगों ने यूकेजी के अंदर आइडेंटिटी कार्ड लेकर गए होंगे, राइट. नाउ वॉज इट फन शेयरिंग योर डिटेल्स विद रिया, सम ऑफ दीज डिटेल्स आर ऑल्सो मैंशन ऑन योर आइडेंटिटी कार्ड. An identity card has important information about us. We should always carry our identity card to school. Okay, so whatever the detail we have shared with Riya, right? वो सारी detail हमारे identity card पे भी होती है, right? ID card क्या करता है, वो हमारी सारी information carry करता है, like name, हमारी class, हमारी birth date, हमारे guardian का name, हमारे घर का एड्रेस एंड ऑल्सो आवर मोबाइल नंबर. इट ऑल्सो शोज विच स्कूल वी गो. लुक इन द पिक्चर, पिक्चर में रिया का आइडेंटिटी कार्ड दिख रहा है सबको, येस. उसका पूरा नाम क्या है, रिया शर्मा. वो कौन सी क्लास में है, क्लास 1A. डेट ऑफ बर्थ क्या है, 15/1/2013. गार्डियन के नाम क्या है, मिस्टर संजय शर्मा. एड्रेस उसका क्या है, E144 अशोक टावर्स, राइट. एंड द लास्ट इज हर इमरजेंसी टेलीफोन नंबर. सो व्हाट वी विल बी डूइंग, वील ऑलवेज कैरी अवर आइडेंटिटी कार्ड टू स्कूल. हम हमारा आइडेंटिटी कार्ड स्कूल साथ में लेकर जाएंगे, सो दैट इवन इफ वी आर लॉस्ट वी कैन फाइंड आर वे बैक होम. Now we'll be stopping here. In the next part we'll be starting with topic same and different. Okay, so till now we learned all about Riya, in which class she studies, in which school she studies, right, what are the things that she likes to do. She loves to play with pet, she loves to eat ice cream, she loves to play football, she loves to read storybook, right. Then we talked about ourself, right? In page number 10, we wrote about ourself. हमने अपने बारे में लिखा, right? And in the last, we also learned about identity card. That how identity card is important to us. It carries an important information of us, and we should always carry our identity card with us. Thank you, everyone.